तो स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube चैनल में। तो दोस्तों आज हम आपके लिए ले आए हैं अनबॉक्सिंग iPhone 12 Pro की। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के अब करते हैं इसे अनबॉक्स। और दोस्तों अनबॉक्स करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। और चलिए दोस्तों अब करते हैं इसे अनबॉक्स। Chip and 5G. This is iPhone 12 Pro. The vertical band is precision machined from stainless steel. The ceramic shield on the front is tougher than any smartphone glass. And tighter borders allow for even larger Super Retina XDR displays. 5G is set to change the world with radically faster speeds. The hardware and software have been optimized for the best 5G experience. A14 Bionic has a smaller 5nm transistor which pushes the most powerful chip in smartphone generations ahead. A new and improved Pro camera system makes the 12 Pro the photographer's iPhone. The larger iPhone 12 Pro Max takes these innovations even further. Its bigger sensor dramatically increases the detail capture and helps improve low light performance by 87%. The custom-designed LiDAR scanner puts advanced depth mapping technology in your pocket. You can now take a night mode portrait and unlock a new world of possibilities for augmented reality. iPhone 12 Pro smashes the benchmark for highest quality video in a smartphone. The movie industry can now count on it as an essential piece of equipment. It is the world's first device able to capture, playback, and edit 10-bit HDR footage with Dolby Vision. iPhone 12 Pro comes in 2 sizes and in 4 finishes, including new Pacific Blue. An integral part of this year's design is MagSafe, an intelligent system of magnets that connect accessories in a whole new way. All this and more make iPhone 12 Pro the most powerful iPhone ever. दोस्तों ये रहा हमारा बॉक्स। अब जल्दी से करते हैं इसे अनबॉक्स। तो दोस्तों अनबॉक्स करते ही सबसे पहले हमें हमारा आईफोन देखने को मिलता है, जो कि देखने में काफी शानदार लग रहा है। इसे दोस्तों हम साइड में रखते हैं। और दोस्तों हमें एक छोटे सा बॉक्स देखने को मिलता है जिसके ऊपर लिखा हुआ डिजाइन बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया। इसके अंदर देखते हैं हमें क्या क्या मिलता है। इसमें हमें एक सिम इजेक्टर टूल देखने को मिलता है, एक दोस्तों हमें एक एप्पल का स्टिकर मिलता है और ये छोटी सी एक गाइड मिलती है। इन्हें हम साइड में रखते हैं। और दोस्तों हमें एक केबल देखने को मिलती है जो कि है लाइटनिंग टू सी टाइप केबल, इसे भी हम साइड में रखते हैं। दोस्तों इस सेट के साथ हमें चार्जिंग अडेप्टर नहीं देखने को मिलता है। अगर आपको चार्जिंग अडेप्टर चाहिए तो वो आपको अलग से ऑनलाइन बाय करना होगा, या फिर आप किसी शॉप से भी बाय कर सकते हैं। उसके लिए आपको 4000 to 5000 रुपीज स्पेंड करने होंगे। चलिए दोस्तों अब इन सब चीजों को रखते हैं साइड में और चलते हैं अब हमारे सेट की तरफ। तो ये रहा हमारा फोन। अब बात करते हैं इसके फोन के बारे में। तो दोस्तों फोन में ये जो हमारे पास कलर है वो है पैसिफिक ब्लू कलर में। नीचे हमें इधर एक आईफोन का लोगो देखने को मिलता है। दोस्तों पीछे हमें एक मैट फिनिशिंग दी गई है। और नीचे से बात करें तो नीचे दोस्तों हमें डुअल टेस्ट स्टीरियो स्पीकर देखने को मिल जाते हैं और एक चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर इधर से बात करें तो दोस्तों हमें ये इधर ट्रिपल कैमरा देखने को मिल जाते हैं और इन कैमरा के जो पिक्सल है वो है 12 मेगापिक्सल। दोस्तों हमें ये तीनों ही कैमरा 12 मेगापिक्सल में मिलते हैं। और जो फ्रंट में जो हमें कैमरा मिलता है वो भी है दोस्तों 12 मेगापिक्सल का। साइड से बात करें तो इसमें हमें वॉल्यूम अप डाउन की देखने को मिल जाती है, साइलेंट बटन देखने को मिल जाता है, पावर ऑन ऑफ की देखने को मिल जाता है। सिंगल सिम डाल सकते हैं और दूसरी जो सिम डलेगी दोस्तों वो होगी ई सिम। दोस्तों इस फोन का जो वेट है वो है 187 ग्राम। और दोस्तों ये स्प्लैश, वाटर और डस्ट रेजिस्टेंस है। दोस्तों बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसके अंदर है एप्पल A14 बायोनिक चिप दोस्तों। और इसका जो स्क्रीन साइज है वो हमें देखने को मिल जाता है 6.7 इंच का। हमें स्क्रीमिक शील्ड देखने को मिल जाती है। और दोस्तों ये 3 वेरिएंट में अवेलेबल है, जो कि है 128GB इंटरनल स्टोरेज, 256GB इंटरनल स्टोरेज और 512 इंटरनल स्टोरेज। दोस्तों मेरे पास जो वेरिएंट है वो है 128GB इंटरनल स्टोरेज का। और दोस्तों अब बात करते हैं इसके कैमरा की। तो कैमरा में दोस्तों इसका कैमरे की क्वालिटी है वो काफ़ी मेरे को अच्छी लगी और आईफोन्स के मुकाबले। इसके अंदर हमें मिलता है टाइम स्लैप, स्लोमो, वीडियो मोड, फोटो, पोर्ट्रेट और पैनोरमा। और दोस्तों इनके अंदर हर एक मोड के अंदर अलग अलग फंक्शन देखने को मिल जाते हैं। अब बात करें दोस्तों वीडियो मोड की तो वीडियो के अंदर दोस्तों आप HD के अंदर 30 FPS और 60 FPS के अंदर वीडियो शूट कर सकते हैं। और दोस्तों 4K के अंदर भी आप 60 FPS और 30 FPS के अंदर वीडियो शूट कर सकते हैं। दोस्तों का जो ये चलाने में काफ़ी स्मूथ है। ये फ़ोन हमें 5G में अवेलेबल होता है। और दोस्तों अब बात करते हैं इसके कलर की। तो दोस्तों हमें इसमें 4 कलर देखने को मिल जाते हैं, जो कि है गोल्ड, पैसिफिक ब्लू, सिल्वर और ग्रेफाइट। दोस्तों मेरे पास जो ये कलर है वो है पैसिफिक ब्लू में, जो कि मेरे को और कलर्स के मुकाबले काफ़ी अच्छा लगा। और ये दोस्तों ये काफ़ी डिमांड में भी है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। और दोस्तों अब बात करते हैं इसके प्राइस की। तो दोस्तों मुझे ये फ़ोन पड़ा है 1,20,000 रुपीज़ ओनली में। अगर आपको भी ये बाय करना है तो जहाँ से मैंने बाय किया है मैं उस शॉप का एड्रेस आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आपको ऑनलाइन बाय करना है तो मैं उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। प्लीज़ दोस्तों जाने से पहले हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो।